Welcome to the 11th session of Technology for All in English and Hindi, which is a 15-minute video presentation bi-weekly on our YouTube channel, EcoThrust. This is a 200-plus video session in which we promote technology literacy, and it talks of 10 technologies from my book, Innovative Technologies for Future Living, published by Routledge UK in September 2023. There are several highlights in this session, like our technology expert from the Bay Area, Suresh Sasdev, giving insight into how driverless cars work in San Francisco. Yes, the same driverless cars we saw in the last video session, session 10. And he will explain how cars use sensors, cameras, and software to detect position of people, vehicles, traffic signals, and map as to how, where they are traveling. They're all controlled by a computer, and they can all be seen today in San Francisco. Some background: in August of 23, San Francisco approved robo-taxis, and they started plying on the roads over there. They were driverless. Only recently, the GM Cruise in October was stopped because it had some accidents. That shows that there's still work to be done. Waymo is still operating 24/7 in San Francisco City. San Francisco City is a test case, and I think we're going to see more and more progress and solutions to the driverless taxi. Again, sensors, camera, and software are the fundamental things needed for these driverless cars. So it works, and besides that, we have a change in format in the Hindi, because Mr. Balki Gupta has done the translation of English to Hindi, and young Sambhav Jain is doing the presentation. In the last session, we had talked of how the security threat around IoT is great. So this session, we will talk about what actually happened in the industry and how the industry operates. Now, the industry has five tech majors who control most of the software part. They are Apple, Alphabet, Amazon, Meta, and Microsoft. Besides that, there are the semiconductor manufacturers, Intel, Qualcomm, AMD, Texas Corporation, NVIDIA, and Microchip Technologies from the US, NXP from Netherlands, Taiwan Semiconductors Manufacturing Company, the biggest fabricator from Taiwan, along with MediaTek, and Renesas Electronics from Japan, Huawei from China, and Samsung Electronics from South Korea. So these are the major players. Besides that, there are multiple other products like processors, sensors, memory devices, switches, and various other things. And most of these producers are there in the US. Around 50% of the producers are outside the US, basically in Europe, Japan, South Korea, and China. So that is how the industry is segregated. But the industry is highly competitive, and below this top layer is the networkers or the telecom companies of individual countries. So they carry all the technology, and that is where the data gets stolen. So such a similar incident happened not long ago in Canada, where the Canadian company Nortel was one of the biggest 5G and 4G telecom network producers in the West. They had a turnover of $250 billion. In the year 2000,
a Chinese company, which was very small, Huawei Technologies, which supplied routers, switches, and modems across China, became a telecom gear supplier to Nortel Canada, riding on a $10.6 billion loan from the Chinese authorities. Soon, the Canadian security agencies warned Nortel that there was some data transfer which was going on from Nortel to China, but the Nortel authorities ignored the warnings. In 2004, when Frank Dunn, its CEO, was fired due to an accounting scandal, it was revealed that 800 documents were transferred from his IP address to Shanghai Faxian Corporation, which was the front company for Huawei and the Chinese Communist Party. Later on, 6 Nortel executives, including Dunn, had stolen thousands of confidential documents of critical importance for product development and technology research. The security breaches continued at Nortel, and as per Bloomberg, by 2009, Canada's top wireless company went bankrupt, while Huawei went from strength to strength. They went on to hire 20 top Nortel engineers who were reportedly working with Huawei for many years. And they were experts on wireless technology and fiber optics. So, while Nortel went bankrupt, Huawei rose from strength to strength, got orders in UK and Canada and various other Western Europe nations, and became one of the biggest players in the 5G space. In 2018, when the US agency conducted an investigation and found that Huawei was actually responsible for Nortel's bankruptcy, they banned the supply of Huawei across US, and similar action was taken by Canada and the Western European nations. But it was almost too late, because by then Huawei had major orders in all these nations. Then there were the court cases which were being fought, and ultimately what happened was Huawei went on to grow, and despite this ban from the Western nations, it is one of the biggest telecom companies today in the world, and one of the biggest telecom gear suppliers, supplying across nations, across the globe. So you understand the importance of security breaches in this area, and this session we wanted to elaborate that IoT and technology transfers are all fine, but the most important thing is to keep your data networks secure for financial growth and stability. So we will go to our Hindi section now. Bye bye for the present. Thank you. नमस्कार दोस्तों, टेक्नोलॉजी फॉर ऑल या फिर टेक्नोलॉजी सभी के लिए कार्यक्रम में आपका स्वागत है। यह हमारा 11वां सत्र है। यह हमारी YouTube चैनल EcoThrust पे चलने वाली 15 मिनट का वीडियो है। यह टेक्नोलॉजी लिटरेसी के लिए यह हमारी 200 से अधिक वीडियो श्रृंखला है, जो कि हमारी पुस्तक सितंबर 2023 में प्रकाशित हुई थी राउटलेट के द्वारा, इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज फॉर फ्यूचर लिविंग के आधार पर स्थित है। इसका हिंदी में रूपांतर बालकी गुप्ता जी ने किया है और इसे मैं संभवजन पेश कर रहा हूँ।
दोस्तों, हमने पिछले सत्र में ये बात करी थी कि जितनी भी चीज़ें हैं अगर IoT या इंटरनेट से जुड़ जाएंगी तो वो किस तरीके से हमारी स्मार्ट सिटीज़ या फिर हम कहें स्मार्ट होम्स में चलेंगी। अब इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इनसे जुड़ी हुई जितनी भी समस्याएं हो सकती हैं, जो भी एडवांस टेक्नोलॉजी आ रही है मार्केट में जो हम यूज़ करेंगे, उसके को क्या अराउंड में चैलेंजेस हैं, क्या क्या मुश्किलें हैं जो यूज़र्स फेस कर सकते हैं, या फिर जितने भी नुकसान हैं जो बड़ी बड़ी दिग्गज कंपनियां हैं इसके द्वारा हो सकता है। इस पूरे संसार की 5 सबसे बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनीज एप्पल, गूगल, फेसबुक, अमेज़न और माइक्रोसॉफ्ट हैं। सेमीकंडक्टर प्रोडक्शन में सबसे बड़ी कंपनीज जो हैं वो है इंटेल कॉरपोरेशन, टेक्सास इंस्ट्रूमेंटेशन, क्वालकॉम, AMD, NVIDIA और माइक्रोचिप टेक्नोलॉजी, ये हमारी यूनाइटेड स्टेट्स यानी कि USA से हैं। फिर एक और कंपनी आती है NXP सेमीकंडक्टर्स, वो बेसिकली नेदरलैंड्स की कंपनी है। फिर आती है ताइवान सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी और मीडिया टेक इनकॉरपोरेशन, वो कि ताइवान से है। फिर आती है रेनेसो इलेक्ट्रॉनिक्स कॉरपोरेशन, वो है जापान की। फिर आती है हुवाई टेक्नोलॉजी और उसके बाद आती है सैमसंग टेक्नोलॉजी, जो कि चाइना और साउथ कोरिया से हैं रिस्पेक्टिवली। दोस्तों, प्रोसेसर्स हो गए, सेंसर्स हो गए, मेमोरी चिप्स हो गई, इन सब का जो सबसे बड़ा निर्माता है वो आपके अमेरिका में स्थित है। उसके बाद यूरोप आता है, जापान आता है, कोरिया आता है, चीन आता है, ताइवान आता है। इसमें जो निर्माता है वो 50% है मार्केट पे कंट्रोल। उसके बाद IoT का चीन और दक्षिण कोरिया यानी कि साउथ कोरिया में सबसे बड़ा और सबसे अधिक निर्माता है, जैसे कि हमने बात करी थी, जैसे सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स हो गई, वो सबसे बड़ी कंपनी है साउथ कोरिया की जो IoT को प्रमोट करती है और उस पर इन्वेस्ट करती है। अब इसमें देखने की ये बात है कि भारी इन्वेस्टमेंट यानी कि हाई इन्वेस्टमेंट होने के बावजूद भी ये सारी कंट्रीज जो भी जितनी भी मैंने बताई आपको, सबके सब इंटरेस्टेड हैं IoT में इम्प्लीमेंट करने के लिए। क्यों? क्योंकि इससे साइबर क्राइम रुक सकता है, इसमें बहुत सारी हैकिंग की टेक्नोलॉजीज यूज़ होती हैं, इसमें हम डिजिटल चोरी कर सकते हैं। डिजिटल चोरी का मतलब होता है कि आपका डेटा जो भी डिजिटली मौजूद है वो चोरी हो जाए बिना आपकी परमिशन के दूसरी कंट्री के पास पहुंच जाए। तो इस टेक्नोलॉजी को एडवांस करने के लिए जितने भी नियम हैं वो बहुत ही उचित और संभाल के रखने पड़ेंगे। IoT में सबसे बड़ा मुद्दा है जासूसी, या जिसे हम हैकिंग भी बोल सकते हैं साइबर के टर्म्स में, चोरी और सुरक्षा। चोरी जब हम बात करते हैं तो हम डिजिटल थेफ्ट की बात करते हैं। हम कभी भी, जब भी हम चोरी वर्ड का इस्तेमाल करेंगे इस पूरे सेशन में या आने वाले आगे सेशंस में, तो हम डिजिटल थेफ्टनेस की बात कर रहे हैं, यानी कि कोई भी चोरी जो डिजिटली करी गई हो। एक चाइनीज लीडिंग कंपनी है हुआवे टेक्नोलॉजीज, आपने सुना ही होगा, उसके फ़ोन्स भी आते हैं और डिफरेंट डिफरेंट तरीके की चिप्स बनाता है। तो उस पर अमरीका, इंग्लैंड, यूरोप की बाकी कंट्रीज, ऑस्ट्रेलिया ने केस दर्ज करा कि ये डेटा लीक कर रहा है और ये डेटा की चोरी कर रहा है। तो लीक जब ये कर रहा है डेटा, तो ये चाइनीज गवर्नमेंट को डेटा प्रोवाइड कर रहा है। अब इन जितने भी आरोप लगे, हुआवे ने इसको खंडित कर दिया, लेकिन अभी वो इस चीज़ों के लिए जो है वो कोर्ट में केस लड़ रहा है। अब थोड़ा सा इस कंपनी के बारे में जान लेते हैं। हुआवे टेक्नोलॉजीज 1987 में चाइना में बनी थी, ये एक प्रांत है वहाँ पे शिजवान। तो ये कंपनी शिजवान प्रांत में स्टार्ट हुई थी, वहाँ पे ये स्विचेस, मॉडम्स और राउटर्स लगाती थी कम पैसे पे। तो उसके बाद इसने क्या करा, इसने 10.6 यानी कि $10.6 बिलियन का लोन लिया और कनाडा में जाके अपना काम शुरू करा। वहाँ पे उस समय की एक सबसे बड़ी कंपनी थी नॉटेल, तो नॉटेल के लिए इन्होंने डिवाइसेस मैन्युफैक्चर करने शुरू करे। अब हुआ क्या, जब नॉटेल ने वो डिवाइसेस को लगाया तो नॉटेल, कनाडा की सुरक्षा एजेंसियाँ, खुफिया सुरक्षा एजेंसी जिन्हें हम कहते हैं,
उन्होंने नॉटेल को बताया कि हम आपके यहाँ से हमारा डेटा लीक हो रहा है, कनाडा का डेटा लीक हो रहा है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का। तो उन्होंने नॉटेल को जैसे ही पता चला उन्होंने हुआई को बताया और यह देखा कि चाइनीज हैकरों द्वारा, हैकर्स जो भी जो आपका डेटा चोरी करते हैं जिसे हम डिजिटल थेफ्ट कहते हैं, बड़ी मात्रा में उस डेटा को चुराया गया और गलत ढंग से यूज़ करा गया है। कैनेडियन टेक्नोलॉजी कंपनी नॉटेल $250 बिलियन का सामान बेचा करती थी। वो साइबर ऑप्टिक्स नेटवर्क, 3G, 4G इन सारी टेक्नोलॉजीज़ को प्रमोट करती थी कनाडा में। जब इस घोटाले का पता चला तो उन्होंने तुरंत जांच करी। उसके बाद 2004 में नॉटेल के जो CEO हैं उनको कंपनी से निकाला गया, फ्रैंक डन उनका नाम था, उनको अकाउंटिंग फ्रॉड में कंपनी से निकाला गया। लेकिन उस समय यह पता चला कि उनके IP एड्रेस से, जो कि सीक्रेट डॉक्यूमेंट्स होते हैं या किसी भी कंपनी के सुरक्षित दस्तावेज होते हैं, उनको चाइनीज हैकर्स के द्वारा चाइनीज मिलिट्री और चाइनीज गवर्नमेंट एजेंसीज को भेजा गया है, जिसमें बहुत ही सीक्रेट जानकारी थी डिवाइसेस को मैन्युफैक्चर करने के लिए और कैनेडियंस की डिफरेंट डिफरेंट इंफॉर्मेशन थी जो कि गोपनीय होती है, जो कि किसी को बताई नहीं जाती। और उसके बाद जब जांच हुई कैनेडियन गवर्नमेंट द्वारा या फिर और अमेरिकन गवर्नमेंट एजेंसीज के द्वारा, तो ये पता चला कि इन लोगों ने 6 वरिष्ठ अधिकारी नॉटेल के, उनके कंप्यूटर्स को हैक करके ये सारी इन्फॉर्मेशन प्राप्त करी है। इतने सारे एलिगेशंस लगने के बाद भी जो हुआवे टेक्नोलॉजीज है उस पर कुछ भी प्रूव नहीं हो पाया, लीगली प्रूव नहीं हो पाया। और ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट है जिसमें ये पता चला है कि जितनी भी कंप्लेंट्स नॉटेल के द्वारा हुई हैं हुआवे पे या फिर कैनेडियन गवर्नमेंट की, उसका कोई आधार नहीं है और उस पर कोई भी जांच नहीं हो सकती उसके अलावा। अब इससे हमें यह पता चलता है हुआ क्या कि नॉटेल, इसकी वजह से नॉटेल का बंटाधार हो गया और वो डूब गई। 2009 के आते आते नॉटेल बंद हो गई कनाडा से। अब कनाडा में जो सबसे बड़ी टेक्नोलॉजी उभर के आई वो आई हुआवे टेक्नोलॉजीज। उसने नॉटेल के ऊपर चढ़कर 5G को इम्प्लीमेंट करा, उसके इंजीनियर्स को हायर करा, उसकी डेटा एनालिस्ट टीम को हायर करा और पूरे कनाडा में 5G की इम्प्लीमेंटेशन कर दी। वो साउथ कोरिया की सैमसंग इलेक्ट्रॉनिक्स के बाद सबसे बड़ी कंपनी बन गई 5G को इम्प्लीमेंट करने के लिए कनाडा, UK और कई कंट्रीज़ में। दो 2018 में फेडरल कम्युनिकेशन, जो कि यूनाइटेड स्टेट्स की माफ़ कीजिएगा, 2018 में अमरीकी फेडरल कम्युनिकेशंस कंपनी ने औपचारिक रूप से हुआवे पे डेटा चोरी का आरोप लगाया और इनके जो मेन फाइनेंशियल ऑफिसर मेंग वांगजू और CEO रिंग जिंगफी पे सबसे बड़ी डेटा चोरी का आरोप लगा है। अब हुआवे में 2 लाख के करीब कर्मचारी काम करते हैं, तो इसका मतलब यह है कि एकदम से उस कंपनी को बंद नहीं कर सकते। और इनके ऑपरेशंस जो चल रहे हैं वो अमेरिका में चल रहे हैं, कनाडा में चल रहे हैं, UK, यूरोप, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, हर जगह चल रहे हैं। तो एकदम से इस कंपनी को बंद कर देना मुमकिन नहीं है। लेकिन इसके बावजूद कनाडा में इनके जो CEO थे रिंग जिंगफई, उनको नज़रबंद कर दिया गया। अब होता क्या है कि भाई हुआवे ने बहुत अच्छा बिजनेस करा है, बहुत अच्छी मार्केट पकड़ी है वर्ल्ड वाइड, नॉटेल का पतन हुआ। अब इससे हमें क्या पता चलता है कि जब भी हम डेटा इम्प्लीमेंटेशन की तरफ जाएंगे, जिसमें कि हम IoT को इम्प्लीमेंट करेंगे या जब भी नई टेक्नोलॉजी जो आ रही हैं जैसे कि 5G अभी चल रहा है, 6G को इम्प्लीमेंट करेंगे, इसके लिए हमें बहुत ही कड़े नियमों की ज़रूरत है और हमें बहुत ही ध्यान रखने की ज़रूरत है कि हमारा डेटा कहीं भी चोरी ना हो। गवर्नमेंट्स को ये इंश्योर करना पड़ेगा जब भी कोई इम्प्लीमेंटेशन प्रोडक्शन में आएगी, यानी कि पब्लिक यूज़ के लिए आएगी, कोई भी डेटा चोरी ना हो, कोई भी साइबर वॉर ना हो, कोई भी साइबर थेफ्ट ना हो, कोई भी स्टीलिंग ना हो। अब ये डेटा तक सीमित नहीं है, डेटा आपका चोरी हो जाए तो हो जाए, चलो कोई नहीं, आप कहोगे कि मैं फिर से ले लूँगा, लेकिन ये लोगों की मेहनत है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टीज़ हैं और इसमें आपका पैसा इसमें आपका पैसा भी जा सकता है। तो पैसे का मतलब है आपका, मतलब आपकी कंट्री का,
या आपके बैंक्स का या कोई ऐसी इंफॉर्मेशन जो आपकी गवर्नमेंट से लीक नहीं होनी चाहिए, जो कि बहुत ही सीक्रेटिव होती है, जैसे मिलिट्री डॉक्यूमेंट्स हो गए या और फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स हो गए, तो ये किसी भी कंट्री की इकॉनमी के लिए बहुत ही ख़राब है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, इन सारे जोखिमों को समय पर देखना पड़ेगा, जानना पड़ेगा और इनके लिए काम करना पड़ेगा। चलिए फिर दोस्तों, आज के लिए इतना ही, अगले सत्र में मिलेंगे और फिर हम कुछ इस तरीके की और बातें करेंगे। धन्यवाद, शुक्रिया, हैव अ गुड डे, बाय।